हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। बहुत दिन के बाद एक और वीडियो लेके आ रहा हूँ। आज मैं जाने वाला हूँ मेघालय चेरापूंजी। तो सभी को हैप्पी न्यू ईयर। करीबन 7 बजे हम लोग निकल चुके थे। अभी बोर्निहाट क्रॉस कर चुके हैं। तो हमारा साथ में और 2 जन है। देखिए, ये मेरा वाला, ये जॉय सर। जॉय सर कुछ बोलिए। जा रहे हैं चेरापूंजी। चेरापूंजी, वेदर कैसा रहता है? ओके। और इधर है सिद्धार्थ। सिद्धार्थ कुछ बोलिए। हाय, हेलो, हैप्पी न्यू ईयर। ओके। तो दोस्तों, प्लीज स्टे विथ अस और देखते रहिए। और जो चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन अब तक पहुंच सके। देख ही सकते हैं, बहुत फॉग है, फॉगी सिचुएशन। तो चलिए राइड को फिर शुरू करते हैं। और इधर देखिए सिद्धार्थ को पूरा जंपर वंपर जैकेट फैकेट पूरा चढ़ा लिया अपने बॉडी पर। अभी बहुत ठंडा लग रहा है क्या? बोलिए। बहुत ज्यादा ठंड है यहाँ पे। कितना कपड़ा पहने अभी तक? अभी तक 2 जैकेट और ये रेनकोट भी पहन रहा हूँ मैं। चलिए, और जॉय सर को देखिए पूरा कवर हो गया है पूरा। इधर भी पूरा एकदम ऊपर भी, और मेरा तो भीतर में तो ऊपर में एक जंपर अभी पहनने वाला हूँ। और बहुत ही ज्यादा ठंड है दोस्तों। तो दोस्तों, अभी नोंगफू क्रॉस कर चुका हूँ। तो रास्ते में एक सज्जन मिले हैं, तो नाम है भानु महाजन। तो वो पैदल ही निकल चुके हैं पूरा देश भ्रमण करने को। तो आपको दिखाने वाला हूँ। श्रीमान, आपका नाम बताइए ज़रा। मुझे जो है भानु महाजन, मैं जालौन उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। अच्छा, और आप कब शुरू किए थे? मैं 8/8/2022 से निकला हूँ। अच्छा, और आज मुझे जो है 514 दिन हो गए। अच्छा। और हमारी यात्रा संपूर्ण भारत पैदल यात्रा है, जो कि सनातन धर्म से हूँ मैं। अच्छा। तो सभी देवी स्थान के दर्शन करना हमारा है काम। अभी तक कितने मंदिर का दर्शन कर लिए अभी तक? नहीं, हमारे जो स्टेट में जो भी मंदिर है, जैसे कि हमारा उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, पांडिचेरी, उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल के बाद आसाम के बाद मेघालय, यहाँ तक की हमारी यात्रा हो चुकी है। अब मैं जा रहा हूँ त्रिपुरा। अच्छा, त्रिपुरा से फिर बैक करेंगे क्या? त्रिपुरा से फिर नेपाल के लिए निकलेंगे। नेपाल, और नेपाल होते हुए किधर जाएंगे? नेपाल होते हुए फिर उत्तर प्रदेश निकलेंगे। उत्तर प्रदेश से अभी बहुत नेक्स्ट बकाया है 3.5 साल, यानी कि हमारी 5 साल की यात्रा है और 51,000 किलोमीटर। ओके। और श्रीमान के घर पे कौन कौन है? फैमिली है, बीवी बच्चे है, 3 बच्चे हैं। कोई तो परेशानी नहीं है। और अभी तक कितने किलोमीटर कवर कर चुके हैं? 15,500 किलोमीटर प्लस कर चुके हैं। 15,500 पैदल? और खाना वगैरह क्या करते हैं? सब होटल पे है। और मंदिर में लाइन होटल, कैंपस, पुलिस प्रशासन द्वारा कोतवाली में रुकना, उनके द्वारा व्यवस्था करना, सारी व्यवस्था है। कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई परेशानी नहीं है। सभी लोगों का इसमें प्यार मिलता आ रहा है और मिल रहा है। ओके, ओके। हम तो निकल पड़े अभी चेरापूंजी के लिए। फिर मिलेंगे कभी, आशा रखते हैं। परमात्मा। तो यही है भानु महाजन ना? भानु महाजन, जालौन। ओके, उत्तर प्रदेश। ओके। तो बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। हमें भी बहुत अच्छा लगा। इधर ये जय सर है हमारे साथ। तो आपका यूट्यूब का चैनल का नाम बता दीजिए जरा। हमारा यूट्यूब चैनल भानु महाजन के नाम से आप स्पीक दे देंगे तो निश्चित तौर से जो है आप लोगों का आशीर्वाद मुझे मिलता है। और कोई कांटेक्ट नंबर है जिससे आपको हेल्प मिल सके? जी, हमारा नहीं, ठीक है, आपका प्यार मिल रहा है, लेकिन कांटेक्ट नंबर और गूगल फोन पे सारे नंबर है हमारा। एक बार आपका नंबर जो मेंशन कर दीजिए ताकि कोई भी अगर इच्छा हो सके कोई कुछ दे सके। ठीक है, तो हमारा नंबर है 9648 803020। ओके। तो 9648 80 30 20, 9648 80 30 20 हमारा जो है फोन पे, गूगल पे, पेटीएम सारा नंबर उसी में है। कॉन्टेक्ट नंबर भी वही है। ओके, ठीक है भैया, फिर मिलेंगे। बिल्कुल। ओके, बाय। दोस्तों, अभी शिलोंग क्रॉस करके चेरापूंजी की तरफ चला आया हूँ। अभी फ़िलहाल आप मेरे पीछे देख ही सकते हैं ML05 कैफ़े के पास में मैं खड़ा हूँ। फ़िलहाल कैफ़े बंद है, देख ही सकते हैं नज़ारा बहुत ही अच्छा है। और आसमान देखिए कितना अच्छा नीला रंग। और ये है आपका कैफ़े, और इधर है चारों तरफ का नज़ारा।
तो सामने ही है जॉय सर। जॉय सर कुछ बताइए, कैफे अभी बंद है। अभी फोटो सेशन चल रहा है। फोटो सेशन नहीं नहीं, जो कैफे बंद है, खाना क्या होगा कुछ बोल दीजिए। आगे जाके मिलेगा, बहुत सारा जगह है। ओके, इधर सिद्धार्थ है। सिद्धार्थ कुछ बताइए। अरे बढ़िया। ठंड कैसा? ठंड तो अभी थोड़ा कम है, बट पहले बहुत ज्यादा ठंड था। अभी हम लोग थोड़ा फोटो सेशन कर लेते फिर जा। इधर रास्ते में व्यू बहुत ही अच्छा आ रहा है दोस्तों। ये उसी कैफे का बाहर का गार्डन है, ML05 कैफे का बाहर का जो गार्डन है। गार्डन में एकदम पेड़, आप एक ट्री का लंबाई देख सकते हैं। माय गॉड, तो चलिए दोस्तों, चेरापूंजी के लिए निकल जाते हैं और साथ ही में रहिएगा, देखते रहिएगा क्या क्या करता हूँ। अभी हम लोग सोहरा आप पहुँचे हैं, तो इधर ही हम लोग कुछ खा लेते हैं, फिर आगे का राइड शुरू करेंगे। तो आप देख ही सकते हैं, तो ये बांसरालंग कैफेटेरिया है। Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
देखिए कितना अच्छा व्यू है। फाइनली दोस्तों आ गया हूँ चेरापूंजी। चलिए देखते हैं चेरापूंजी का थोड़ा नज़ारा, व्यू थोड़ा देखते हैं। कितना सुहाना नज़ारा है। इधर से चलिए दिखाता हूँ। और इधर राइडर जॉय सर, कुछ बोलिए। क्या बोलूं? फाइनली चेरापूंजी सोच के निकाल रहा हूँ व्यू पॉइंट। और सीधा था सेल्फी सेल्फी क्वीन नॉट किंग, सेल्फी क्वीन श्योर। और कुछ बताओ। क्या बताओ, और अभी तक पहुंचे ही नहीं हम लोग को जाते जाते रात हो जाएगा, जल्दी करो। चेरापूंजी अभी तक नहीं पहुंचे? चेरापूंजी पहुंच गए, डेस्टिनेशन नहीं पहुंचे। अच्छा डेस्टिनेशन, ओके। तो मैं थोड़ा वीडियो ले लेता हूँ। कर लो। जाओ ना। What a view! देखते रहिए दोस्तों, स्टे विद अस। दोस्तों हम अभी आ चुके हैं वे सावडोंग वाटरफॉल, बट इधर कुछ लैंड डिस्प्यूट के कारण कर्फ्यू चल रहा है। ये आर्मी लोग हैं इधर, तो उधर जाने का परमिशन नहीं है। तो इधर से दूसरा वाटरफॉल में जाने का प्लान कर रहा हूँ, देखते रहिए। На реке тебя накормленные предомая ты нас грядущий педалами любима, так и стоит талентами родимыми, храним образопасы угнетенными сердцами, воспевалась биты за время навела жадных сил, ломилась умирать и племя не давалось, просила просто давить под этим кто-то мне красиво, тем, кто не увидит цветы, больно насколько красиво закручивалась уже. Мы намерены себя как дети пути, брали что хотим, и скорее я не смог в этом мире один. Благослови сегодня забудем. Моя дикая пленника Сандра. А я припит, ночами коптит, разрушив опять, строим мосты. Кто, если не ты, кто меня спасет? Улетает дым, она знает пол. Позволь раствориться в объятии опять. Ты теперь пишешь, слышишь, проникаешь в сознание. Это баснями спишешь. Все разъехались, ночь не горят огни. Представь в роли игривой падры. Проведу с тобой ночь. Я пленник Кассандры. Need someone who's afraid of the pain that life brings to you. He brings you and tells you, nice to meet you. I need someone who's afraid of the pain that life brings to you. He brings you and tells you, nice to meet you. Моя дикая Кассандра, игривая вода, замевала разум, убивала музыканта. Мне менее я думал и верила лекториями, сведены будут тебе рады. Моя дикая Кассандра, игривая вода, замевала разум, убивала музыканта. Мне менее я думал и верила лекториями, сведены будут тебе рады.
So for adult, it's per head 50, na? Yeah. So this is the entrance of Nohkalikai Falls. Yeah, viewpoint, na? Okay. So finally we reached to our destination, Nohkalikai Falls. So here is Siddhartha. Joy sir is here. Joy sir, say hello. Hi. So let's see what is inside. Na? So दोस्तों, वेलकम टू नोहकालिकाई फॉल्स। ये जो देख रहे हैं मेरा बाव तरफ, यही है वो फॉल्स। और इधर है हम लोग का सिद्धार्थ। कुछ बोलो। हाय, कैसा लग रहा है? फाइनली वी हैव रीच्ड आवर डेस्टिनेशन। ओके, बहुत मस्त लग रहा है। भूख लग रहा है कि नहीं? बहुत ज्यादा भूख लग रहा है। ओके, लास्ट टाइम जब आए थे तब देख नहीं पाए थे, तो इस बार तो देखना हो गया, तो मन को ठंडक मिलती है। ओके, मेरा भी हो गया। एक न्यू जगह फिर से एक्सप्लोर हो गया। ओके, तो साथ ही में रहिएगा दोस्तों। वाओ, देख ही सकते हैं दोस्तों, कितना अच्छा व्यू आ रहा है फॉल का। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. नेम मैं WhatsApp कुछ समझ में नहीं आया दोस्तों, वो छोटा बच्चा का नाम क्या बोल रहा था। जॉय सर, तो प्रोनाउंस करने में क्या होगा? दांत खिसक जाएगा।
फिलहाल हम लोग जा रहे हैं बांग्लादेश का बॉर्डर देखने के लिए। तो एक सिर पे आपका बांग्लादेश का बॉर्डर भी मिल जाएगा इस एरिया का। चलिए देखते हैं। See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on के सारा जो व्यू पॉइंट था वहाँ से सारा व्यू देख के वीडियोग्राफी करके लौटे होटल पे। होटल मतलब रेस्टोरेंट पे। खा रहे हैं अभी मैगी, कुछ नहीं मिला तो मैगी खा रहे हैं। तो खाना खा के इधर से निकलता हूँ, नहीं तो बहुत देरी हो जाएगा दोस्तों। तो इधर देखिए पूरा लेके वो रुका हुआ था मेरे वीडियो के लिए। कैसा लग रहा है? बस स्टार्ट कर रहा हूँ, बहुत भूख लगा है। चलो चलो, इधर है हम लोग का जय सर। जय सर, मैं अपडेट कर रहा हूँ अपना सोशल मीडिया। ओके, तो लेट्स ईट। दोस्तों खाना ख़त्म करके गुवाहाटी के लिए शुरू करूँगा राइडिंग। तो वीडियो इधर ही समाप्त करता हूँ। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब बटन का पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो आज के लिए बाय।